हाय फ्रेंड्स, देख सकते हैं ये एक मिनट का जो है ये ख़राब है, तो इसको मैं चेंज करूँगा। और ये कैसे चेंज करते हैं उसको मैं पूरा प्रोसेस बताता हूँ, अच्छे तरीका भी बताऊँगा जो आपको तुरंत 5 मिनट के अंदर में आपको उसको मैं चेंज करके दिखाऊँगा। आप वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहे। देखिए, सबसे पहले इसको निकालना है। देखिए, सोल्डिंग आयरन की मदद से निकालेंगे इसको। तो इसको जो है ऐसे करके देखिए, थोड़ा इसमें रंगा लगा लेते हैं। देख सकते हैं आप, इसको जो मैंने निकाल दिया हूँ पूरा अच्छी तरीके से, और इसको तुरंत में लगाऊंगा। देखिए कैसे लगाया जाता है, आपको पूरा दिखाते हैं। देखिए, तो चलिए मैं इसको नया जो जैक पिन इसका जो मैं लगा के दिखा दूँ। देखिए, एक मैंने इसमें जो है नया जैक पिन लेकर आया हूँ बाज़ार से, आप भी एक परचेज़ कर लीजिए। देख सकते हैं आप, ये ओरिजिनल होगा। इसको सबसे पहले आपको अच्छे से बैठाने के लिए क्या करना होता है, इसमें जितना भी पेस्ट प्रिंटेड होता है उसमें आप पेस्ट अच्छे से लगा दीजिए और उसको अच्छे से प्लेस होल्डिंग कर लीजिए। देखिए, मैं आपको लगाता दिखाता हूँ। इसको इस ऐसे करके चारों जो प्रिंटेड से जो रहता है, सपोर्ट रहता है जिसके लिए, इसको ऐसे कर करके सोल्डिंग कर देना है। देखिए कैसे सोल्डिंग करते हैं, आपको दिखाते हैं, पूरा प्रोसेस दिखाते हैं। आप शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर बने रहें, तभी आपको समझ आएगा, वरना नहीं समझ आएगा। और एक इम्पोर्टेंट बात बता दूँ, ये सिर्फ एंड्रॉयड फ़ोन के लिए है। आप अगर कीपैड में लगा रहे हैं तो मैंने उस पर अलग से वीडियो बना रखा हूँ, आपको डिस्क्रिप्शन में जाकर आप देख सकते हैं, उसका भी लिंक मैं दे दूँगा। इसको ऐसे कर करके इसको जो है ना, देखिए मैंने इस पर सोल्डिंग कर दिया ताकि इसमें अच्छे से फिट हो जाए, ताकि बाद में जाके उखड़े ना। इसका जो खांच जो जाता है इस पर बैठाना है। देखिए, और इसको पलट करके सोल्डिंग में थोड़ा रंगा लगा लेना है, और इस तरफ से इसको रंगा लगाइए। देखिए ऑटोमेटिक आपस अंदर ये आ जाएगा। देखिए हो गया, और इसको अच्छे से सोल्डिंग कर देंगे। एक बात ध्यान रखिएगा, सोल्डिंग करने से पहले इसको जब पेस्ट आप अच्छे से लगाइए, उसके बाद इस तरह से सोल्डिंग होगा। तो चलिए मैं इस पर पहले पेस्ट लगाता हूँ, तब जो अच्छे से सोल्डिंग होगा। देखिए, आप ये घर पे भी अच्छा से जो आसानी तरह से आप लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए, और इसका पेंट जितने भी पेंट रहता है इसको सोल्डिंग करना है। देखिए सोल्डिंग हमने कर दी है, और इसको टेस्ट करके दिखाते हैं आपको। तो सबसे पहले इसको मोबाइल में लगाएंगे। देखिए, इसको मोबाइल में लगाते हैं। अच्छे से फिट करना है ताकि बाद में जाके जो है दिक्कत ना हो। चलिए इसमें चार्जर जो है सपोर्ट करके दिखाते हैं आपको। चलिए चार्ज में इसको लगा के चेक करते देखते हैं चार्ज होता है कि नहीं। तो इसको लगाते हैं एंड देख सकते हैं चार्ज होने लगा है।
55% चार्ज है अभी फ़िलहाल। इसको फिर से निकल के लगाते हैं।